दोस्तों, अगर आपको खांसी की समस्या है, आपको जुकाम है, आपको दमा रोग भी हो सकता है, आपको हो, अगर ऐसे रोग आपके अंदर है या फिर गठिया वाय है या फिर आपके बीपी की समस्या रहती है, ये सब अगर आप में कोई न कोई रोग है तो आप छोटा सा इलाज चालू कर दो। घर का तोड़ा हुआ जो शहद होता है मधुमक्खियों का, 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम ये शहद लेना शुरू कर दो। इसको गर्म नहीं करना है, सीधा इसको आपको ले लेना है। कुछ ही दिनों के अंदर आपकी ये समस्या दूर हो जाएगी।